Now, today's topic is Laugh Mass section. Revision of Laugh Mass section. Laugh Mass section, two sets in diya tha, Gulberg and Wagner. उन्होंने क्या कहा तो उन्होंने कहा मोलर कंसंट्रेशन जो है रेट ऑफ ए केमिकल रिएक्शन इज ऑलवेज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मोलर कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट. सपोज मैं एक रिएक्शन ले रहा हूं ए गिव्स प्रोडक्ट्स, इसमें रेट जो है दैट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मोलर कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स. जितनी ज्यादा मोलर कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स है उतनी ज्यादा रेट है, जितनी मोलर कंसंट्रेशन कम है उतनी कम रिएक्ट है रेट है, राइट. या इफ आई टेक ए केमिकल रिएक्शन ए प्लस बी गिव्स प्रोडक्ट्स, इस रिएक्शन के लिए जो रेट है रेट ऑफ रिएक्शन दैट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू प्रोडक्ट ऑफ मोलर कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स. प्रोडक्ट ऑफ, यहां प्लस है, यहां प्लस है, देखो यहां प्लस है रिएक्शन में, यहां मैंने प्रोडक्ट किया, इसका ध्यान रखना है. सो रेट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू प्रोडक्ट ऑफ मोलर कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स. इफ आई टेक मोर कॉम्प्लेक्स रिएक्शन बैलेंस केमिकल रिएक्शन ए टाइम्स ए प्लस बी टाइम्स बी गिव्स प्रोडक्ट्स, इन सच ए केमिकल रिएक्शन रेट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू प्रोडक्ट ऑफ मोलर कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स विद ईच कंसंट्रेशन टर्म रेज टू द पावर equal stoichiometric coefficients present in the balanced chemical equation. यहाँ A है तो ये A power आएगा, यहाँ B है तो B power आएगा. This is law of mass section. देखो बेटा ध्यान से, और rate is also equal to, instead of proportional to a constant you can write K, molar concentration of A power A, molar concentration of B power B. K is known as rate constant, right? Rate constant, it is also known as specific rate constant. This is law of mass action. What is now law of mass action? It states a rate of a chemical reaction is directly proportional to the product of molar concentration of reactants with each molar concentration term raised to the power equal to stoichiometric coefficients coefficient present the balanced chemical equation. Now after this there is another very important question, that is law of chemical equilibrium. Explain law of chemical equilibrium. What is law of chemical equilibrium? मैं define करना है. For defining law of chemical equilibrium, first of all, I am taking a general chemical reaction A times A plus B times B gives C times C. Because when I say equilibrium, it must be reversible reaction. In this reaction, there must be a reversible sign like this, a double arrowhead. There must be two reactions, forward reaction and backward reaction. That is the only criteria for equilibrium. Must have two opposing processes. So in this chemical reaction, if I take forward reaction, so what is rate of forward reaction? Rate of forward reaction, if I write it RF, is directly proportional to product of molar concentration of reactants with each molar concentration term raised to the power equal to stoichiometric coefficients. In the same way, if I take a rate of backward reaction, for backward reaction, the reactants are C and D.
and for forward reaction, reactants are A and B. So rate of backward reaction is directly proportional to product of molar concentration of reactants with each molar concentration term raised to the power equal to stoichiometric coefficient, that is C and D. अगर मुझे एक चीज बताओ, if I take rate of forward reaction proportionately को मैं change करूँ, it will become equal to K F. अगर मैं backward reaction को proportional को change करूँ, it will become K D, right? But we know at equilibrium, rate of forward reaction is equal to rate of backward reaction. ये हमने किया था. Equilibrium का मतलब when rate of two opposing processes is equal. ऐसी परिस्थिति में हमको तो it is an equilibrium state. It's equilibrium. When RF is equal to RB, तो obviously जो ये term है, this is RF, this will be equal to this term, that is RB, right? KF A power A B power B is equal to KB C power A and D power B. Right? अगर मैं इसमें constants एक साथ लाऊं, K by KB equal to molar concentration C power A, molar concentration D power B upon molar concentration of A power A, molar concentration B power B. Alright? If I take this term, K by KB, two constants, we write single constant KC. C in terms of molar concentration. This is known as equilibrium constant. And remember, this is the final law of chemical equilibrium. Ab kya hai law of chemical equilibrium? Simple, molar concentration of products, C and D are products, divided by molar concentration of reactants of a reversible reaction is always constant at equilibrium, equal to K. Ye kabhi change nahi ho sakta hai. So yahi hai law of chemical equilibrium, the ratio of किसका रेशियो, मोलर कंसंट्रेशन मोलैरिटी, मोल पर लीटर, मोलर कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट्स टू मोलर कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स. टू मोलर कंसंट्रेशन रिएक्टेंट्स इज ऑलवेज कॉन्स्टेंट. Is always constant. Is always constant. This is law of chemical equilibrium. Right? So what is law of chemical equilibrium? Ratio of products to reactants. Always constant at a particular temperature. This is known as law of chemical equilibrium. So I do question here, I say law of mass action and law of chemical equilibrium. Now the next one. Next question is Ostwald's dilution law. Ostwald's dilution law kya hai? Now, the law is basically related to dilution of weak electrolyte. जितना हम वीक इलेक्ट्रोलाइट को ज्यादा ज्यादा डाइल्यूट करते हैं वो स्ट्रॉन्ग बनता जाता है, मतलब ज्यादा ज्यादा आयोनाइज होता है. राइट? वीक इलेक्ट्रोलाइट्स मैंने कहा था इनकम्प्लीट, जैसे एसिटिक एसिड हमने पानी में डाल दिया, मतलब आई एम टेकिंग एसिटिक एसिड CH3COH, उसको मैंने पानी में डाला, ये कुछ आयंस बनाने के बाद बस स्टॉप करेगा आयन बनाना, बिकॉज फिर इसमें बैकवर्ड रिएक्शन भी स्टार्ट होती है, फॉरवर्ड रिएक्शन एज वेल एज बैकवर्ड रिएक्शन, दोनों रिएक्शन स्टार्ट होती है. फॉरवर्ड रिएक्शन में आयंस बनते हैं, बैकवर्ड रिएक्शन में वापस एसिटिक एसिड बनता है.
So after forming a slight number of very less number of ions, equilibrium is obtained. Let us take C is the molar concentration of acetic acid at the initial stage when nothing is formed, but after some time some ions are formed. Let us take alpha as its degree of dissociation. Now listen here, what is alpha? यहाँ पर मैं अलग से बता रहा हूँ. Degree of ionization or degree of dissociation. अब ionization और dissociation में क्या फर्क है, ये अलग क्वेश्चन है, ये भी यहाँ बता रहा हूँ. जो आयनिक कंपाउंड है जो ऑलरेडी आयन्स के बने होते हैं जैसे NaCl, उसमें ऑलरेडी Na plus Cl नेगेटिव है, तो जब उसको पानी में डालते हैं वो डिसोसिएट होते हैं. आयन्स आर ऑलरेडी देयर एंड दे डिसोसिएट, दे मूव अपार्ट फ्रॉम ईच अदर, ये दूर दूर जा रहे हैं, तो इसका मतलब है डिसोसिएट होना. सो आयनिक कंपाउंड्स ऑलवेज डिसोसिएटेड इन सॉल्यूशन. आयनाइजेशन का मतलब कोई कोवेलेंट कंपाउंड पानी में डालते हैं, तो पानी में डाल के उसके अगर आयन्स बनेंगे, जैसे HCl पानी में डाला, ये H कोवेलेंट है तो इसमें H प्लस और Cl नेगेटिव बनता है. जैसे H2SO4 डालेंगे पानी में, ये थोड़ी आयनिक है, ये अगेन कोवेलेंट है, लेकिन पानी में डालते ही H प्लस बनता है, सल्फेट आयन बनता है या HSO4 आयन्स बनते हैं. तो इसका मतलब है दिस नोन आयोनाइजेशन. सो आयोनाइजेशन इज फॉर कोवेलेंट कंपाउंड्स एंड डिसोसिएशन इज फॉर आयनिक कंपाउंड्स. नाउ व्हाट इज डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन? डिग्री मींस एक मोल में से कितने मोल सेट होते हैं, दैट इज नॉट डिग्री. शॉर्टकट में बता रहा हूं, आउट ऑफ वन मोल हाउ मेनी मोल्स ऑफ एन इलेक्ट्रोलाइट डिसोसिएट्स और आयनाइज, दैट इज नॉट डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन और डिग्री ऑफ डिसोसिएशन. आप कहेंगे इसका क्या मतलब, जैसे मैं कहूंगा मैंने 5 मोल किसी इलेक्ट्रोलाइट के पानी में डाले, 5 मोल में से 2 मोल डिसोसिएट हो रहे हैं, 5 मोल में 2 मोल, 1 मोल में कितना हो गया, 2/5, 0.4. सो 0.4 इसका डिग्री ऑफ डिसोसिएशन बन गया. So degree of dissociation and degree of ionization is always out of one. एक मोल में कितना dissociate होता है या कितना ionize हो रहा है, ये आपको याद रखना है. Now I am rubbing it. मैं अपनी जगह पर आ रहा हूँ. मैंने कहा C molar concentration लिया हमने acetic acid का, state 0 at 0 start में. लेकिन मैं कह रहा हूँ alpha, अगर देखो as per the chemical reaction, अगर एक मोल एस्टिक्स का डिस्ट्रेट होगा तो ये भी एक मोल बनेगा, एक मोल. अगर 2 मोल डिस्ट्रेट होंगे, ये 2 मोल बनेगा, ये 2 मोल बनेगा, एज पर केमिकल रिएक्शन. लेकिन अगर मैं कहूँ इसके एक्स डिग्री ऑफ डिस्ट्रेशन है एक्स, तो ये भी एक्स बनेगा, एक्स बनेगा. मैंने कहा अल्फा डिग्री ऑफ डिस्ट्रेशन है, ये भी अल्फा बना, ये भी अल्फा बना, और खुद बचा कितना, बच्चे सोचते हैं सी माइनस अल्फा, लेकिन अल्फा मैंने कहा था ना वन में, आउट ऑफ वन फ्रैक्शन होता ऑलवेज, किसी का अल्फा 0.4, 0.5, 0.6, 0.7, 0.8, 0.9, स्ट्रॉन्ग के लिए वन में से वन डिसोसिएट होता है. तो जब अल्फा डिसोसिएट होगा आउट ऑफ वन, यहाँ बचा वन माइनस अल्फा, बिकॉज अल्फा इज ऑलवेज आउट ऑफ वन. सो इसका मतलब है एक मोल अगर मैं एसिटिक एसिड ले लूँ तो अल्फा मोल्स बनेंगे एसिटेट आयन के, अल्फा मोल्स बनेंगे पूरे ध्यान से, आई एम टेकिंग वन मोल ऑफ एसिटिक एसिड, तो इसमें से कुछ डिस्ट्रेट होगा तो यहाँ पर अल्फा बनेगा, क्योंकि आउट ऑफ वन जो बनेगा वो अल्फा है, तो यहाँ पर भी वही चीज बनेगा, अल्फा बनेगा, राइट. तो बचेगा कितना यहाँ पर, वन माइनस अल्फा, जो मैंने ऑलरेडी बता दिया आपको, बचेगा वन माइनस अल्फा, राइट. सी मोल 0 0 आफ्टर सम टाइम एट इक्विलिब्रियम, वी कैन से इक्विलिब्रियम अल्फा मोल्स ऑफ स्टेट, अल्फा मोल्स ऑफ एच प्लस ऑफ आयन आर फॉर्म्ड, बट यहाँ बचा कितना, वन माइनस अल्फा मोल्स ऑफ एसिटिक एसिड. सो आउट ऑफ वन है ये, तो आउट ऑफ सी कितना होगा, बिकॉज इनिशियल मोलर कंसिस्टेंसी, इसको मल्टीप्लाई करो सी से सी से सी इनटू सी इनटू सी. सो एट इक्विलिब्रियम अब मोलर कंसंट्रेशन जो बचेगी स्टेट एसिटिक एसिड की, वो इतनी होगी, एसिटेट आयन इतने होंगे, एच प्लस आयन इतने होंगे, बट एट इक्विलिब्रियम बता दो लॉग केमिकल इक्विलिब्रियम क्या कहते हैं, के किसके बराबर होगा, के सी या के कंसंट्रेशन प्रोडक्ट्स अपॉन कंसंट्रेशन रिएक्टेंट्स, सी सी कैंसिल, यहां निकला सी अल्फा स्क्वायर अपॉन माइनस अल्फा, सो के निकला सी अल्फा स्क्वायर अपॉन वन माइनस अल्फा, के निकला सी अल्फा स्क्वायर अपॉन वन माइनस अल्फा. But remember, alpha is very, very small. Alpha is very, very small with respect to 1. Because alpha is very small. 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5. And hence can be neglected.
क्योंकि अब आप बताओगे क्योंकि नीचे है ये वन माइनस करके, इसलिए कोई फर्क नहीं पड़ेगा अगर उसको नेगलेक्ट भी करेंगे, तो इसलिए इजी करने के लिए सी अल्फा स्क्वायर अपॉन वन मीन सी अल्फा स्क्वायर बनेगा, राइट। सो अल्फा स्क्वायर बना के बाई सी, और अल्फा किसके बराबर आ गया, अंडर रूट ऑफ के बाई सी। तो ये हमारी रिलेशन निकली, अल्फा इज इक्वल अंडर रूट ऑफ के बाई सी। सी क्या है, मोलर कंसंट्रेशन, मतलब अगर कंसंट्रेशन कम है अल्फा ज्यादा है, कंसंट्रेशन ज्यादा है अल्फा कम है। अब इसको मैं और एक चीज बता दूं, अल्फा इज इक्वल अंडर रूट ऑफ के बाई सी अभी तक जो हमें निकला, जो मैंने फिर लिख लिया। लेट सी इज मोलैरिटी, लेट वन मोल ऑफ इलेक्ट्रोलाइट इज साल्ट, इलेक्ट्रोलाइट इज डिसॉल्व्ड इन वी लीटर्स ऑफ सॉल्यूशन। बता दिया अल्फा मोलैरिटी किसके बराबर होगा, वन बाई वी। V क्या है वॉल्यूम, V लीटर कंटेनिंग वन मोल ऑफ इलेक्ट्रोलाइट। अब हम सब्स्टिट्यूट करेंगे तो क्या बनेगा, अल्फा इक्वल टू अंडर रूट ऑफ के अपॉन वन बाई वी अंडर रूट ऑफ के वी। सो याद रहे अल्फा बना इक्वल टू अंडर रूट ऑफ के इंटू वी। आप बताओ फॉर्मूला, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन, कौन सा इलेक्ट्रोलाइट कितना डिसोसिएट होता है, और डिग्री ऑफ डिसोसिएशन या एसोसिएशन ऑफ ए वीक डिसोसिएशन और आयनाइजेशन ऑफ ए वीक इलेक्ट्रोलाइट इज नाउ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू व्हाट, किसको डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, वी के बराबर रूट ऑफ वी। व्हाट इज वी, वॉल्यूम, ज्यादा वॉल्यूम ज्यादा अल्फा, कम वॉल्यूम कम अल्फा। वही मैंने पहले ही कहा, जितना आप डायल्यूट करेंगे पानी डालेंगे उतना वॉल्यूम बढ़ेगा, वॉल्यूम बढ़ेगा तो डिग्री ऑफ आयनाइजेशन और डिग्री ऑफ डिसोसिएशन बढ़ जाएगा, राइट। सो ये आप डिफाइन कर लो, व्हाट इज नॉट डिग्री ऑफ डिसोसिएशन और डिग्री ऑफ एसोसिएशन ऑफ ए वीक इलेक्ट्रोलाइट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्क्वायर रूट ऑफ वॉल्यूम कंटेनिंग वन मोल ऑफ इलेक्ट्रोलाइट इन वी लीटर्स ऑफ सॉल्यूशन और वी क्यूबिक सेंटीमीटर ऑफ सॉल्यूशन, जो मर्जी है। इट इज बेटर टू राइट वन मोल ऑफ electrolyte in V liters of solution, right? This is known as degree of ionization or degree of dissociation. तो इसे ये पता चल रहा है ना हमें, जितना पानी डालो उतना वॉल्यूम बढ़ेगा उतना डिग्री ऑफ डिसोसिएशन बढ़ेगा। इसका मतलब ये है अगर कोई वीक इलेक्ट्रोलाइट है, अगर ये डिसॉल्व नहीं हो रहा तो जितना पानी आप डालते जाएंगे स्लोली स्लोली आयोनाइज होता जाएगा। दिस इज नोन एज ऑसवर्ल्ड डाइल्यूशन लॉ। आज का तीसरा क्वेश्चन जो मैंने पढ़ाया, ऑसवर्ल्ड डाइल्यूशन लॉ, राइट। Now, आज का फोर्थ एंड लास्ट क्वेश्चन, दैट इज लिचटलियर्स प्रिंसिपल। लिचटलियर्स प्रिंसिपल, व्हाट इज लिचटलियर्स प्रिंसिपल, राइट। देखो बेटा, लिचटलियर्स प्रिंसिपल कहता है कि कोई भी सिस्टम अगर इक्विलिब्रियम में है, मैं यहां पर लिखता हूं, कोई भी when a system in equilibrium, अगर इसको हम चेंज लाए, ध्यान सुनो, when a system in equilibrium is subjected to, अगर कोई सिस्टम इक्विलिब्रियम में है अगर इसको हम चेंज लाए, subjected to any change in concentration, molar concentration, temperature, pressure, etc. जो प्रेशर एक्स्ट्रा जो इक्विलिब्रियम है ये शिफ्ट होगा, शिफ्ट इन सच ए डायरेक्शन। मैं बताता हूं इसका मतलब क्या है, सच ए डायरेक्शन सो एज टू अंडू दिस इफेक्ट, द इफेक्ट ऑफ चेंज। मतलब मैंने जो चेंज लाई इसमें, सपोज एक इक्विलिब्रियम है, अंडू के बदले हम न्यूट्रलाइज भी लिख सकते हैं, ठीक है ना, न्यूट्रलाइज करना, अंडू करना, खत्म करना, ठीक है ना। तो इसका क्या मतलब है, मतलब है कोई सिस्टम इक्विलिब्रियम में, सपोज मेरे पास एक सिस्टम है N2 प्लस H2 गिव्स अमोनिया, ये एक सिस्टम है इक्विलिब्रियम में। अगर हम इसमें इक्विलिब्रियम का मतलब क्या है, फॉरवर्ड रिएक्शन और बैकवर्ड रिएक्शन इक्वल है, सो देयर इज नो चेंज
इन कंसर्वेशन। मान लीजिए मैं नाइट्रोजन कंसर्वेशन बढ़ा रहा हूं तो चेंज आ गए ना, मैंने नाइट्रोजन की कंसंट्रेशन को चेंज किया या मोलैरिटी ऑफ हाइड्रोजन मैंने चेंज की तो चेंज हो गया ना। तो कहते हैं कि इक्विलिब्रियम कुछ देर के लिए शिफ्ट होगा। अगर मैंने नाइट्रोजन, देखो बेटा के कॉन्स्टेंट हो इसका, के किसके बराबर है, प्रोडक्ट्स की कंसंट्रेशन अपॉन रिएक्टेंट्स की कंसंट्रेशन, अपॉन रिएक्टेंट्स की कंसंट्रेशन, ये है दिस इज लॉ ऑफ केमिकल इक्विलिब्रियम। मतलब इसका वैल्यू सपोज 20 है, मैं ऐसे मानता हूं। अब मैंने नाइट्रोजन को बढ़ा दिया, अब देखो नाइट्रोजन बढ़ गया तो 20 कम होगा ना, 20 नीचे जब बढ़ेगा तो 20 कम होगा। तो कहते हैं कि ऐसा इक्विलिब्रियम शिफ्ट होगा कि कुछ अमोनिया बनेगा, अमोनिया ज्यादा बनेगा, फॉरवर्ड रिएक्शन थोड़ी फास्ट होगी कुछ देर के लिए। जब अमोनिया ज्यादा बनेगा नाइट्रोजन कम होगा, क्योंकि नाइट्रोजन की मैंने कंसंट्रेशन बढ़ा दी, फॉरवर्ड रिएक्शन फास्ट होगी, सॉरी मोर एंड मोर नाइट्रोजन अमोनिया इज फॉर्म्ड, तो अमोनिया ज्यादा बनेगा क्योंकि फॉरवर्ड रिएक्शन फास्ट हो गई। तो जो नाइट्रोजन मैंने ज्यादा किया था उससे जो 20 का वैल्यू कम हुआ था, लेकिन मैंने कहा कि फास्ट होगी फॉरवर्ड रिएक्शन, अमोनिया थोड़ा और बनेगा, फिर वैल्यू 20 आएगा, फिर इक्विलिब्रियम आ जाएगा। मैंने सपोज मैं अमोनिया निकाल रहा हूं इधर, तो अमोनिया जब निकल ही गया तो इक्विलिब्रियम कहां रहा, 20 तो आया नहीं, तो इसलिए मोर अमोनिया विल बी फॉर्म्ड, सो फॉरवर्ड रिएक्शन फिर फास्ट होगी, तब उस टाइम इक्विलिब्रियम खत्म हो जाएगा, फॉरवर्ड रिएक्शन फास्ट होगी, मोर अमोनिया इज फॉर्म्ड, और नया वैल्यूज ऐसे एडजस्ट होंगे 20 ही आना चाहिए के का वैल्यू, बिकॉज हमें पता है एट दिस पर्टिकुलर टेम्परेचर के का वैल्यू 20 है, इट मस्ट नॉट चेंज, ऑल्दो वी आर चेंजिंग कंसंट्रेशन, वी आर चेंजिंग टेम्परेचर, वी आर चेंजिंग प्रेशर, बट नेट चेंज आ जाएगी इसमें, इक्विलिब्रियम शिफ्ट होगा किसी न किसी डायरेक्शन में, सो दैट न्यू इक्विलिब्रियम जब ऑब्टेन होगा वैल्यू सेम आएगा। ये है लॉ ऑफ केमिकल इक्विलिब्रियम, ये सॉरी लिचटलियस प्रिंसिपल। अगेन रिपीट द लॉ स्टेट्स व्हेन ए सिस्टम इन इक्विलिब्रियम इज सब्जेक्ट टू एनी चेंज इन मोलर कंसंट्रेशन, प्रेशर और टेम्परेचर, द इक्विलिब्रियम शिफ्ट्स इन सच ए वे सो एज टू अनडू द इफेक्ट ऑफ चेंज। चेंज का जो इफेक्ट था वो खत्म हो जाएगा, ऐसे इक्विलिब्रियम शिफ्ट होगा, और आइदर इन फॉरवर्ड डायरेक्शन और इन बैकवर्ड डायरेक्शन, राइट। दिस वॉज ऑल अबाउट लिचटलियस प्रिंसिपल, और इस लिचटलियस प्रिंसिपल को हमें अप्लाई करना है। सपोज आई एम अप्लाइंग दिस पहला पॉइंट, कंसंट्रेशन, मोलर कंसंट्रेशन, मोलर कंसंट्रेशन, फर्स्ट पॉइंट वही मैंने कहा चेंज इन मोलर कंसंट्रेशन। अगर हम रिएक्टेंट्स की कंसंट्रेशन कुछ बढ़ाएं, फॉरवर्ड रिएक्शन फास्ट होगी, सो दैट अमोनिया इज मोर फॉर्म्ड, और नया इक्विलिब्रियम आ जाएगा, वैल्यू फिर आएगा 20, वैल्यू फिर वही रहेगा। सो इफ वी इंक्रीज कंसंट्रेशन ऑफ नाइट्रोजन और हाइड्रोजन, ऑटोमेटिकली देयर मस्ट बी इंक्रीज इन कंसंट्रेशन ऑफ अमोनिया। वो कैसे होगा, क्योंकि फॉरवर्ड रिएक्शन फास्ट होगी। सो अगर आपको फॉरवर्ड रिएक्शन फास्ट करना है या अमोनिया ज्यादा बनाना है, आपको कंसंट्रेशन नाइट्रोजन और हाइड्रोजन की बढ़ानी चाहिए और अमोनिया की कम करनी चाहिए। सेकंड, टेम्परेचर। देखो दिस रिएक्शन इज एक्सोथर्मिक इन नेचर, मतलब फॉरवर्ड रिएक्शन में क्या है, नाइट्रोजन प्लस हाइड्रोजन गिव्स अमोनिया प्लस हीट, सो इट्स एक्सोथर्मिक, वहीं से हमें हीट मिलती है। बट बैकवर्ड रिएक्शन इज अमोनिया प्लस हीट गिव्स नाइट्रोजन प्लस हाइड्रोजन, तो बैकवर्ड रिएक्शन में हीट एब्जॉर्ब होती है। मान लीजिए अगर मैं एक टेम्परेचर इंक्रीज करता हूं तो किस डायरेक्शन में हीट चाहिए, बैकवर्ड डायरेक्शन में, सो बैकवर्ड रिएक्शन विल बिकम फास्टर, सो अमोनिया कम हो जाएगा, नाइट्रोजन हाइड्रोजन बढ़ेगा, नया इक्विलिब्रियम आएगा, क्योंकि टेम्परेचर चेंज होगा नया इक्विलिब्रियम आ जाएगा। लेकिन अगर हम टेम्परेचर कम करेंगे, डिक्रीज करेंगे, तो फॉरवर्ड रिएक्शन में हीट निकल रही है, तो इसलिए फॉरवर्ड रिएक्शन फास्ट होगी। So, याद रखना है, an increase in temperature favor that type of reaction in which heat is absorbed, while a decrease in temperature favors that type of reaction in which heat is released. So, अगर आपको मान लीजिए क्वेश्चन आएगा अमोनिया ज्यादा बनाइए, तो आपको कौन सी रिएक्शन फास्ट करनी है, फॉरवर्ड, फॉरवर्ड रिएक्शन, बिकॉज फॉरवर्ड रिएक्शन में हीट निकल रही है, सो आपको क्या करना है, टेम्परेचर कम करना है। सो अमोनिया बनने का दारो में अगर ज्यादा अमोनिया बनाना है इक्विलिब्रियम पर, आपको क्या करना चाहिए, टेम्परेचर कम करना है, राइट। हाँ, ऑल्दो हम बहुत ज्यादा कम नहीं कर सकते हैं, फिर रेट ऑफ द रिएक्शन बहुत स्लो होती है, फिर हम ऑप्टिमम टेम्परेचर लेते हैं इंडस्ट्रियल पॉइंट ऑफ व्यू, क्योंकि हम अगर बहुत ज्यादा कम टेम्परेचर रखेंगे, अमोनिया ज्यादा जरूर बनेगा, बट इट विल टेक टाइम, इक्विलिब्रियम लेने में सब 2 घंटे लगेंगे,
और अमोनिया बनेगा बनेगा ज्यादा, मत टाइम बहुत लगेगा। हाँ हम क्या कहते हैं इंडस्ट्रियल पॉइंट ऑफ व्यू, अकॉर्डिंग टू लिचटलियस प्रिंसिपल फॉर्मेशन ऑफ अमोनिया इज फेवर्ड बाय लो टेम्परेचर, बट इंडस्ट्रियल पॉइंट ऑफ व्यू वी कैन नॉट वेट फॉर 2 आवर्स, हमें जल्दी जल्दी बनना चाहिए। सो व्हाट वी डू, वी अप्लाई ऑप्टिमम टेम्परेचर, ना बहुत ज्यादा हाई ना बहुत ज्यादा कम, बिकॉज टेम्परेचर कम करने से रेट ऑफ रिएक्शन स्लो होती है, बनेगा अमोनिया ज्यादा लेकिन टाइम लगेगा ज्यादा। हमें अगर कम अमोनिया भी बने लेकिन जल्दी जल्दी बने, इंडस्ट्रियल पॉइंट ऑफ व्यू वो बड़ा फेवरेबल होता है। So we use an optimum temperature of around 723 Kelvin in this reaction. But according to Lichtenstein's principle, for a reaction is exothermic, therefore low temperature will favor formation of ammonia. Next is effect of pressure. Pressure ka effect kya hai? Dekho bada pressure us direction mein, agar hum pressure badhayenge, rate us direction mein fast hoti hai, jis direction mein number of moles decrease hote hain. नंबर ऑफ मोल्स डिक्रीज हो जाते हैं उसी डायरेक्शन में हम करते हैं, इन दैट डायरेक्शन इन विच नंबर ऑफ मोल्स डिक्रीजेस। सपोज नाइट्रोजन प्लस 3 हाइड्रोजन गिव्स अमोनिया, ये एक रिवर्सिबल रिएक्शन है और इसमें इक्विलिब्रियम आया है। देखो बेटा ध्यान से, अगर आप ध्यान से देखेंगे इसका 1 मोल इसका 3 मोल, तो टोटल कितने हो गए 4 मोल रिएक्टेंट से, इसमें 2 मोल, तो 4 से 2 बनते हैं किसमें, फॉरवर्ड रिएक्शन में, और 2 से 4 बनते हैं बैकवर्ड रिएक्शन में। सो हाई प्रेशर अगर हम अप्लाई करेंगे फॉरवर्ड रिएक्शन विल बी फेवर्ड, बिकॉज़ इन द फॉरवर्ड डायरेक्शन नंबर ऑफ मोल्स डिक्रीजेस, इसका मतलब हाई प्रेशर फेवरेबल। और अगर बैकवर्ड डायरेक्शन में नंबर ऑफ मोल्स इंक्रीजेस, तो नंबर ऑफ मोल्स इंक्रीज का मतलब हमें प्रेशर को, हमें मतलब पिस्टन को अप करना है, क्योंकि जब नंबर ऑफ मोल्स इंक्रीज हो जाते इन द बैकवर्ड डायरेक्शन, तो प्रेशर वहां पर चेंज होता है, उस प्रेशर को बढ़ जाता है, उस प्रेशर को कम करने के लिए वॉल्यूम बढ़ाएंगे। तो इसलिए क्या होता है, आपको शॉर्टकट में याद रखना है, प्रेशर इंक्रीज इन प्रेशर फेवर्स दैट रिएक्शन इन विच नंबर ऑफ मोल्स डिक्रीजेस, एंड डिक्रीज इन प्रेशर फेवर्स दैट रिएक्शन इन विच नंबर ऑफ मोल्स इंक्रीजेस। राइट, दिस वॉज ऑल अबाउट कैटलिस्ट, फोर्थ कैटलिस्ट। कैटलिस्ट जो होता है इसको, इससे इक्विलिब्रियम से कोई मतलब नहीं है, ये किसी भी डायरेक्शन में रिएक्शन को चेंज नहीं, इक्विलिब्रियम चेंज नहीं कर सकता है, बिकॉज इट इंक्रीज बोथ फॉरवर्ड एज वेल एज बैकवर्ड रिएक्शन। ये थे 4 फैक्टर्स ऑफ लिचटलियस प्रिंसिपल, तो ये भी आज याद कर लीजिएगा। दिस ऑल फॉर द डे, थैंक यू वेरी मच, गॉड ब्लेस यू।